हाँ, अब आते मैं आपको दिखाता हूँ अपने सारे कार्ड्स। भाई देखिए, अगर आप ना पा रहे हो टोपा पैक्स GX, और मैं बस जल्दी जल्दी यहाँ पर रखी जा रहा हूँ, आप देख लें। तो 3 ऐसे ही है, मेट्रो क्रॉस मैंट्रिक, ये भी एक हो गया, अपना पढ़ते हैं, ये भी हो गया गाइस, ये भी मेगा खंगस खान, ये GX, ये हो गया, ये वाला ब्लास्टो, फिर एक और लूना डेंजर का। कभी और भी हमें, तो मैं सिर्फ अपने 200 कार्ड दिखा रहा हूँ। ये रियल लग रहा है मेरे ख्याल में, ये तो फेक्स ही हैं जिनमें स्टोन पेपर सीजर हो, लेकिन हमारे पास रियर भी हैं जो पुराने टाइम के हैं, रेयर भी हैं, और मैं बाद में दिखाऊँगा। अभी ये जो अभी लास्ट टाइम नहीं है, EX और GX वही हैं। तो पाकिस्तान इंडिया से मैंने तो सुना फेक ही मिलते हैं। अब जैसे भी हैं, अब चलाने तो है ना पोकेमॉन कार्ड हमने, ऐसे खेलना नहीं आता मुझे। बाकी गाइस इसमें रियल क्रिकेट और PUBG की वीडियोस भी आती रहेंगी। स्टम्पो आ गया, ओहो ओहो GX भी। बस उसके HP चेक करें ज़रा। ये बस जल्दी से वीडियो है, फिर इसको गाइस वो अभी मैं ये वीडियो तो किड्स के लिए बना रहा हूँ। तो गाइस अगर कोई सजेशन देना हो तो रियल क्रिकेट की जो पहली वीडियो है वहाँ पे कमेंट कर देना। ऐसे कार्ड बेच भी सकता हूँ मैं, या ट्रेड करने हो, दराज है तो सही ऐप, या फिर आप और मैं रियल क्रिकेट भी एक साथ खेल सकते हैं। और पहली वाली जो वीडियो है मेरे इस चैनल में, उसमें क्लिक करें, उसमें कमेंट ऑन है वीडियो एक्सेस। वैसे मैंने अभी पोकेमॉन देखना शुरू किया, पहले भी देखे थे कि मुझे याद नहीं, क्योंकि मेरे भाई और मेरे कज़न सारे सीज़न देखे हुए हैं। मैं अब किसी वेबसाइट में देख रहा हूँ, PokemonFire.com है, उसमें सारे इंग्लिश में पढ़े हैं। यूमिथ यूगुना टीम प्लस। असल में EX GX का चक्कर डाल दिया ना, और एक्स और मेगा का, मतलब खेलने का स्टाइल ही चेंज है, तो फिर यही मसला होता है। ये भी मेरे 46 सब्सक्राइबर हैं, और मेरे पिछले चैनल से सब्सक्राइब किए। तो भाई आप अभी 50 करवा दें, फिर आगे गोल देखेंगे और कितने। अभी 50 करवा दें आप लोग, फिर 50 उसमें मैं ना अपने बाकी 2 पोकेमॉन जो डब्बे बड़े हैं बड़े वाले, उनकी भी अनबॉक्सिंग करूँगा। अनबॉक्सिंग तो नहीं कह सकते कि मैं नहीं। ये है मेगा PG ऑटो पिकाचू। इनके सरप्राइज दिखा दिए हैं कि जो मैं अभी कार्टून शुरू वाली किस्तों से देख रहा हूँ, तो वो सारे कार्ड मेरे अभी निकले हैं। तो इस क्वालिटी तो ठीक आ रही है मेरे ख्याल में वीडियो की। तो वहीं वेलकोनो अपना एक और वहीं चैनल चार्ज मेगा ब्लास्टो जो ये छोटा ब्लास्टो है मेरे भाई के पास है, मैं आपको दिखाऊंगा।
सक्सेस हो गया गाइस। मेरे भाई के पास आर्कियस ग्रेटेना भी है, मेरे पास भी कोई रेयर पोकेमॉन कार्ड्स हैं, वो बाद में आपको दिखाऊंगा। हाँ, एक तो टम्पा, किंग डीरा, टॉपिक्स, प्राइमल कांगोर, पर नहीं मैं सही नाम ले रहा हूँ, नहीं वाइल्ड लॉर्ड जैक्रोम। गाइस ये आया ना पाल किया अपना, ये फिर वही लूँगा रिलेटिव्स। वैसे गूगल में वेबसाइट है, उसमें मैंने कॉस्ट चेक किया तो मेरे पास एक पोकेमॉन है जिसकी $10 है। देखते हैं बाकी अगर होगी तो फिर देखेंगे, सेटल कर दूँ। हो सकता है मैं वो कार्ड सेल कर दूँ। बस खेलने का तरीका आप बताओ, वो पहली वाली वीडियो में कमेंट करके, जो मेरे चैनल में फर्स्ट वीडियो है। हेडाग्रोस, कोमो, फिर से वहीं हेडाग्रोस। कितने हैं? 200 हैं अभी तो इसके अंदर, हालांकि 1000 2000 है। और भी कार्ड्स हैं जैसे कि पोकेमॉन के अलावा। अब मैं दोबारा कलेक्ट कर रहा हूँ।